फोर्ड फिगो है जो स्टार्ट नहीं हो रही है। इसमें फ्यूल पंप का दिक्कत है जिससे फ्यूल बराबर नहीं जा रहा है इंजेक्टर तक। अभी हम देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये हमने इग्निशन ऑन किया, कैमरा इधर दिखा। ये हमने इग्निशन ऑन किए, ताला लाइट, चेक लाइट, बाकी सब लाइट आ रही है, एकदम प्रॉपर है। अभी हम इसको सेल्फ मार के देखते हैं। स्टार्ट नहीं हो रही है, 1 से 2 बार सेल्फ मार के देख रहे, ऑन ऑफ किए, फ्यूल अपना भी बराबर है, काटा देख सकते हो, स्टार्ट नहीं हो रही है। सो गाइस इसका मैंने फॉल्ट फाइंड आउट कर चुका हूँ, मैं आपको दिखाता हूँ किधर है इसका एक्चुअल प्रॉब्लम। ये इसमें देखो फ्यूल नहीं आ रहा है, मैंने ऑलरेडी पहले से पाइप निकाल के रखा हूँ। सेल्फ मारो, बस एक बार और मारो, बस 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 बस। इसमें फ्यूल नहीं आ रहा है, पहले देखेंगे कहाँ से प्रॉब्लम है इसका। एक्चुअली में जो है इसका पहले हम फ्यूल लेकर आएंगे, क्या इसका फ्यूल क्यों नहीं आ रहा है, इसका रीज़न क्या है। तो हमने इसकी पूरी वायरिंग ट्रेस की है। ये फ्यूल पंप की वायरिंग कुछ दिखाता हूँ मैं आपको। ये फ्यूल टैंक इसका नीचे रहता है, इसका लोकेशन है फ्यूल पंप का। तो इसकी मैंने वायरिंग ट्रेस किया हूँ, प्रॉपर है, लेकिन इसमें करंट नहीं आ रहा चेक करने पर, क्रैंकिंग करने पर। इसका मैं तुमको रिले लोकेशन दिखाता हूँ। पहले चेक करते हैं कि इसमें सप्लाई बराबर है क्या नहीं रिले के अंदर। पकड़ो, इग्निशन ऑन है ना? इग्निशन ऑन नहीं है? ऑन है, ऑन है। सामने तो फोन और सामने इधर इधर दिखाओ, फ़ोन इधर दिखाओ, कैमरा इधर दिखाओ। ये देख सकते हो इसका लोकेशन, फ्यूल पंप रिले का लोकेशन ये है। इसमें 2 मेन आना चाहिए और एक अर्थिंग आना चाहिए जो क्रैंकिंग पे आए पल्स की तरह। तो कैमरा ज़रा सीधा करो, सीधा देखते इसमें। इसमें एक मैन इधर आ गया है, एक मैन इधर थोड़ा जूम करके लेके जाओ वहाँ पे। ये वाले पिन में एक मैन आ रहा है और एक ये वाले पिन में, मतलब इसमें करंट प्रॉपर बराबर है। जब ये हम क्रैंकिंग करेंगे तब ये जलेगा। क्रैंकिंग करो, सेल्फ मारो। अभी देख सकते हो इसमें जो अर्थिंग आती है क्रैंकिंग करने पे, एक मिनट, हाँ पल्स पे लगा, रुक जाओ अभी। मारो, देख सकते हो। बंद करो, ऑन करो, देखो। तो इसमें करंट प्रॉपर है, रहने दो। इसमें करंट प्रॉपर है। जो इसका रिले है, जो इसका एक्चुअल में जो इसका रिले है, इसका रिले हो गया है शॉर्ट। मैं अभी आपको मैनुअली चेक करके बताता हूँ। मेरे पास इसका रिले मैं निकाल के पहले से ही रखा हूँ। इधर अभी हम बैटरी से चेक करते हैं, बताते हैं आपको। रिले चेक करने का एकदम सेम प्रोसेस है, इसी प्रोसेस है। वायर यहाँ पे लगाने का। इधर इधर कैमरा लो, आवाज़ ज़रा सुनाओ रिले का कैसा आवाज़ है। रिले में ज़रा सा भी वर्किंग नहीं है, दोनों साइड से चेक करने का। वन साइड वर्किंग है, वन साइड वर्किंग नहीं है, एकदम लाइटली है, मतलब बोले तो ऐसा नहीं। अभी मैं तुमको अच्छा रिले का वर्किंग सुनाता हूँ।
मेरे पास ये एक और दूसरा एकदम फ्रेश रिले है, इसको मैं तुमको इसका साउंड सुनाता हूँ कैसा है। देख सकते हो इसका एकदम कट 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 साउंड आ रहा, एकदम प्रॉपर है। देख सकते हो। अभी हम इसको निकाल देंगे, दूसरा रिले डालेंगे। ये जो है फ्यूल पंप का जो है अपना, इसमें डाल दिए जो रिले नहीं था इसके अंदर, और उसके बाद हम देखेंगे क्या इसमें प्रॉपर बाहर फ्यूल आ रहा है क्या नहीं, क्रैंकिंग करने पे, चाबी ऑन करने पे। एक बार चाबी ऑन करो, बस बस बंद करो, ऑन करो, बंद करो, ऑन करो एक बार और, बस बंद कर दो। देख सकते हैं गाइस, इसमें जो फ्यूल है एकदम प्रॉपर आ रहा है। तो अभी हमारी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। पाइप हम लगा देते पहले अच्छे से, ये अभी थोड़ा सूखने देते हैं ताकि अभी इसमें पेट्रोल गिरा हुआ है, ये दिक्कत आएगा। थोड़ा पानी मार देते हैं इसमें। ताकि इसका जो है वो उड़ जाए। अभी इसको हम अच्छे से फिटिंग करेंगे पूरा प्रॉपर। इसको फिटिंग करो पूरा, उसके बाद सेल्फ मारेंगे कि गाड़ी स्टार्ट हो रही है एकदम अच्छे से प्रॉपर पूरा फिटिंग करो। इसका ये पाइप भी नहीं लगे रहेगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। अच्छे से पूरा फिटिंग हो एकदम प्रॉपर। फिल्टर का पाइप लगा देने में। अभी हम एक बार सेल्फ मार के देखते हैं। मारो सेल्फ। तो हाफ सेल्फ में स्टार्ट हो गया। सो गाइस, ये फाइनली हमारा जो गाड़ी है स्टार्ट हो चुकी है। इसमें फ्यूल पंप का दिक्कत था, इसका फ्यूल वगैरह जाम था, उसको सर्विस किया गया है। तो जाके इसका रिले का भी इशू था, इसको ठीक किया गया है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। इसी तरह मैं और वीडियो भी बनाते रहूँगा।